नमस्कार भाई दोस्तों प्रधानमंत्री साहब के अमेरिका से आने के बाद पहली बार बोले है पहली बार बोले नहीं है छोले है ट्रम्प ने छोड़ दिया ट्रम्प ने पूरे तरीके से और यह तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे ऐसा छोड़ दिया ने उसके बाद फिर पन्नू का एक और वीडियो आ गया एक और आ गया जो आपको पहले बताया तो था ही था अब लेटेस्ट वीडियो एक नहीं दो आए हैं दो आए हैं और वो है ना वकील है पढ़े लिखे मोरन पढ़ में बहुत फर्क होता है आपको पहले ही बताया था वो कोई ऐसे शब्द का इस्तेमाल नहीं करेगा जिससे तुम उसको फंसा सको वकील है वो उसको पता है कैसे किन शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए लेकिन हमारे वाले अनपढ़ बस्ता भारी और फिर बचे चंगू मंगू मंगू इनको इनको कुछ पता ही नहीं होता बस ना हिंदी में भाषण चाहिए अंग्रेजी इनकी समझ में नहीं आती ऊपर से निकल जाती है क्योंकि फिर भी, भी अंग्रेजी सुनकर तो अंग्रेज आज तक चकराए हुए हैं भाई ये कौन से कौन से फार्मूले देगा हमारा तो दे समझ में नहीं आई सी अंग्रेजी थी कोई बात नहीं अब आपको ना वीडियो भी दिखाएंगे और बताएंगे क्या बोल ट्रंप ने और क्या बोलिया उसने थोड़ा ना ध्यान से सुनना पूरे वीडियो को बीच में एक दो लाइन सुन के ना अपना कमेंट करके ना वाई याद की चाय पाए पाए मत किया करो सबसे पहले तो सरबजीत सिंह फिफ्टी के नाम से आईडी भाई ने तीन सौ रुपये थे थैंक्स बटन के जरिए बलजिंदर सिंह ढिल्लोन भाई है जिन्होंने सो रुपये भेजे थे थैंक्स बटन के जरिए और बाद सिंह खालसा भाई है जो तकरीबन हर वीडियो पर सौ रुपये भेजते हैं थैंक्स बटन के जरिए तकरीबन हर वीडियो के ऊपर उनसे तो बात भी होती रहती है बहुत अच्छा और बहुत ही रॉयल बंदा है बादसिंह भाई ट्रंप साहब ने भाई पहली बार कोई बयान दिया है मोदी साहब के आने के बाद और बयान भी ऐसा दिया कि ना ये चंगू मंगू मंगू अपना माथा पीट लेंगे ऐसा बयान दिया है वीडियो भी है और क्या बोलते हैं उसका न्यूज का वो भी है लिंक भी है सब कुछ है आपको बताते हैं जो ट्रंप ने बोल लिया और जो पन्नू ने बोलिया सबसे बड़ी बात है पन्नू के ऊपर असली रोड़ा तो पन्नू के ऊपर ना पन्नू क्या बोल गया यही तो सबसे बड़ा रोड़ा है पहले तो आप ट्रंप साहब का वीडियो वीडियो सुनना चाहोगे या क्या पहले आपको वीडियो सुना देते हैं ट्रंप साहब का वो जरूरी हो गया है जरूरी है है कि ट्रंप ने बोल लिया क्या है। क्योंकि यहाँ पर तो है ना बहुत कुछ चल रहा है बहुत कुछ ऐसा चल रहा रहा है जो लोगों समझ में नहीं आ रहा। तो सुनो can you Uh, now they're going to have to have 800 numbers, phone numbers that all customers can call. Uh, it's going to be an executive order. And now they'll have to hire proper English-speaking customer service representatives, okay? Uh, not foreigners with thick accents that you can't understand. That's ridiculous. <laughs> you know, that wastes a lot of time and causes a lot of problems. It actually frustrates the customer, quite frankly. So no more Indians taking your calls from India. Won't that be nice? <laughs> uh, so <laughs> <the> Americans <laughs> need jobs. And these fat companies are hiring Indians for pennies on the dollar, like slaves. What a nasty thing to do to Americans who need jobs. <laughs> Indians should get jobs to clean up the trash in their country. This is in every square mile of India, and they don't care. They even dump loads of trash and plastics into rivers. Think of this. And that affects the entire world ecosystem, and they don't care. So, you know, so many countries get a pass for doing some of the most horrible things to our environment, right? And nobody says a thing, but, oh, white people are bad. Hey, give me a break. So we're pulling all funding from India uh, until they clean it all up, because that's ridiculous. Uh, so we'll okay? लेगा मजे तुम्हारे दबा के मजे ले गया तुम्हारे ये जो चला रहे हो तुम टीवी में दिखा रहे हो ना उसके भी मजे ले गया और हर चीज के मजे ले गए हो हर एक चीज के मजे ले गया तुम्हारे भी सब गुरु के क्या सब के जो तुम्हारी अंग्रेजी है उसका देखो कितना बढ़िया मजाक बना रहा है जो तुम नदियों में कचरा डालते हो उसका कितना सतरे तरीके से मजाक बना रहा है वर्ल्ड वाइड मजाक बन रहा है तुम्हारा कहीं सोच रहे हो ये रहा है लेकिन थोड़ा सा कुछ बोल दो आस्था के खिलाफ के खिलाफ अब तुम्हारे खिलाफ क्या दाना? तुम खुद ही अपने खिलाफ हो तुम खुद ही अपने खिलाफ हो तुम्हारे को कुछ पता तो होता नहीं है तुम चल देते हो मुंह उठा के उसके बाद पन्नू का वीडियो और हाँ इन पन्नू का वीडियो जो है ना उस पर अपनी राय रखते हो ना तो थोड़ा ध्यान से रखा करो ध्यान से रखा करो पहले पूरे वीडियो को ना ध्यान से सुनाया करो तुम पन्नू ने बोल लिया क्या है सुन लो नया वीडियो ਜਿ ਕਿਸ ਕਰਕੇ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜੋ دہشت ਫਲਾਈ ਜਾ ਸਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਪੱਖੀ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵਿਉਂਤਬੱਦੀ ਹੈ ਇਸ ਫਰਾਮੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਤੇ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦਾ ਰਾਜਸੀ ਸਰੰਦ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ 1951 ਦੀ ਯੂਨ ਰਫਿਊਜੀ ਧਾਰਾ ਦੇ ਹੇਠ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਉਹ ਸਿੱਖ ਚਾਹੇ ਪੰਜਾਬ ਚ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਸ ਭਾਰਤੀ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਕਰਕੇ ਉਸਦੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਕੇ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਚੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਬਣਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੰਡਮ ਦੀ ਮੋਹਮਮ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਕਾਰਨ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਤਸ਼ੱਦਦ ਹੁੰਦਾ ਉਸਤੇ ਝੂਠੇ ਕੇਸ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜਕੱਲ ਗੈਂਗਸਟਰ ਬਣਾ ਕੇ ਝੂਠੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਾਂ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਅਸਾਇਲ ਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਰਾਜਸ਼ੀਸ਼ ਸ਼ਰਮਲੈਂਡ ਕਾਬਲ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਰਾਸੀ ਸ਼ਰਨ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਯੂਕੇ ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਯੂਨੀਅਨ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਹਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਰਸਤੇ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਇਲੀਗਲ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਗੁਜਰਾਠੀਆਂ ਦੀ ਤੇ ਇੰਡੀਅਨਸ ਦੀ ਜੜੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰਨੀਆਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦਿਓ ਤੇ 19 ਦਿਨ ਤੱਕ ਜੰਗ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਤੇ ਰਾਹੀਂ ਆਜ਼ਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਂਦੇ आपको अगर ना पता हो तो मोटा मोटा बता देते हैं ये जो रेफरेंडम नाम का जो तूफान उठ रहा है ये पाकिस्तान की संसद के अंदर भी एक मतापास हुआ है पाकिस्तान की संसद के अंदर कि जो जे के के लोग हैं उनको संतृत रूप से अधिकार देना चाहिए वो कहाँ रहना चाहते हैं संतृत रूप से वैसे अगर पूछा जाए ना अगर कोई सही तरीके से, से पूछे तो नागरिकों को, को हक होना चाहिए कि वो क्या करना चाहते हैं कैसे रहना चाहते हैं ठीक है सरकार चुनते हैं हम सरकार बनाते हैं सरकार इसलिए बनाती कि वो हमारे सिर पर चढ़कर तांडव नृत्य करे हमारे को बिल्कुल बर्बाद कर दे इसलिए सरकार नहीं बनाते हम सरकार इसलिए बनाते हो हमारे भलाई के बारे में सोचे हमारे बच्चों के रोजगार के बारे में सोचे शिक्षा के बारे में सोचे स्वास्थ्य के बारे में सोचे क्यों इतनी महंगी महंगी शिक्षा लेने के लिए विदेशों को में भागना पड़ता है बच्चों को फिर वो कोई डंकी के जरिए जा रहा है तो उसके लिए तो भाई समस्या हर एक देश के अंदर आने वाली है डंकी वालों के लिए तो डंकी वाला ये रूट गलत है लीगल तरीके से जाओ आप लीगल तरीके से जा सकते हो

ये भाई कितनी मुश्किलों से यहां तक पहुंचे तो कम से कम इनको अपना जो चार पैसे लगा के आए वो तो कमाने दो कम से कम वो तो कमाने दो ताकि अब बंदा अगर आए अब उनके मन में पता नहीं कितनी दुविधा रहेगी कि भाई ये कर्जा कैसे उतरेगा सबको पता है एक आम आदमी अगर कर्जा नहीं चुका पाता तो लास्ट में क्या करता है हम नहीं कहते इस चीज को लेकिन वो काम नहीं करना चाहिए जहां चाहो वहां राह है रास्ता और मिलेगा कोई लेकिन रास्ते लीगल तरीके से अपनाओ सबसे बड़ी चीज और ये जो दोनों वीडियो आए हैं जो तुम्हारे ट्रंप तो यह भी बोल रहा है पैसा बहुत है इंडिया के पास पैसा बहुत है वो अपने आप भर देगा मतलब वो इशारा किस तरफ कर रहा है ये आपको सोचने वाली बात है है तो है बहुत पैसा है। पैसा लेकिन वो कहाँ पे सिर्फ चंद लोगों के हाथों में है वो पैसा गरीब और गरीब होता जा रहा है अमीर और अमीर होता जा रहा है मारी जा रही है जनता मारी जा रही जिसको पता कुछ है नहीं झंडा उठा के चल देती है वो आई पला आना डिमका आना लाउल क्या है वे क्यों झंडे उठा रहे हो बिना बात के दूसरों के दूसरों के झंडे उठाना बंद करो ये दूसरों के झंडों ने तुम्हारे घर पर बात कर दिए और उनके घर भर दिए उनके घर भर दिए ये चीजें सोचने वाली होती हैं लेकिन दिमाग होगा तो सोचेंगे इसलिए कहता हूं गोबर खाना बंद करो मुंह पीना बंद करो आप लोगों की इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत सच वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर जुर्दाना दोस्तों दीपक यूट्यूब चैनल बात अकोर सच की करेंगे अब सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह